जय हिंद किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके खुद के चैनल किसान जंक्शन पर। मेरा नाम रोहित मुंजाल है। पिछला वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया था, इसलिए हम इसे जो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आए हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको मिलवाया था हमारे किसान भाई के साथ, श्री राजेश कुमार जी, गांव धौलगढ़, करनाल, हरियाणा से। और हम आए हुए हैं आज फिर पिग फार्म पे, और सर से हम बात करेंगे बहुत जरूरी बातें कि पिग फार्मिंग में क्या फायदा है, क्या नुकसान है, किन बातों का बहुत जरूरी ध्यान रखना चाहिए, FCR कितना होता है, कितना खाने के बाद मतलब कितना वेट गेन करता है, मैक्सिमम एज कितनी होती है, मैक्सिमम वेट कितना होता है, इन सब चीजों के बारे में मैं चाहूंगा। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो चलिए बिना ज्यादा देर किए मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं हमारे किसान भाई के पास। तो जैसे आप देख पा रहे हैं हमारे साथ हमारे किसान भाई हैं। नमस्कार अजय जी। नमस्कार जी। हमारे पिछले वीडियो में एक जो बात रह गई थी बहुत जरूरी थी कि FCR के बारे में आप बताएं, कितना खाने के बाद ये कितना वेट मिलता है, कितना फायदा है, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या करने से नुकसान हो सकता है और किस किस चीज से फायदा मिल सकता है, उसके बारे में बताएं। देखो, जितनी अच्छी आप फीड डालोगे उतनी ही अच्छी ग्रोथ होएगी। ये तो एक नॉर्मली बात है। 6 महीने में आप इनको 6 से 7 महीने में 1 क्विंटल वेट कर सकते हो आप इनका, अगर अच्छी फीड डालोगे तो। सर FCR रेशो बताइए कि कितना फीड खाने के बाद हम बात करते हैं कितने वेट पे आ जाते हैं। मान लेते हैं एग्जांपल के तौर पे 10 किलो फीड खिला रहे हैं हम एक एनिमल को, तो 10 किलो फीड खाने के बाद वो कितने वजन पे आ जाता है? देखो, अगर 10 किलो अच्छी फीड होगी तो वो 50% उसका वेट बढ़ जाएगा, यानी कि 5 केजी के आसपास। फीड अच्छी होनी चाहिए तो FCR निकलता है अच्छा। अगर फीड हल्की है तो FCR गिरावट आ जाती है, 60-70% पे आ जाता है, 70% वेस्टेज हो जाता है और 30% ही वेट गेन कर पाता है। सर एक और बहुत जरूरी बात जो है, आपने इस मॉडल को सिर्फ फीड के ऊपर रखा हुआ है, आपने वेस्टेज को 0 यूज कर रहे हैं। तो इसके बारे में बताएं, इसका मुख्य कारण क्या है, वेस्टेज आप यूज क्यों नहीं कर रहे? वेस्टेज में बीमारी ज़्यादा आती है, नंबर 1 तो बात, और थोड़ा गंदगी भी बहुत ज़्यादा होती है जी। और बच्चे भी कमी देखती है उसमें, बच्चे की ना ग्रोथ कर पाते तो लेट तैयार होते हैं जी। तो वो सस्ती पड़ती है, इस करके कुछ बंदे अपना कर लेते हैं वेस्ट पे। तो मैं तो फीड पे करने लग रहा है इसको नॉर्मली, जैसे ये मक्की होती है, सोयाबीन होती है, किणकी होती है, पॉलिश होती है चावल की जी। तो थोड़ा अपना गेहूं का दलिया वगैरह, तो ये सब मिक्स करके उसमें थोड़ा मिनरल मिक्सचर आता है, 1 केजी क्विंटल में 1 केजी डलता है। तो ये सारा कुछ अपना रेशो बना के तो मैं तो ये तैयार करने लग रहा हूँ, और मेरे को इससे अच्छा बेनिफिट मिल रहा है। मैं तो इसी पे चला हुआ हूँ। हाँ, अगर आप फीड में देखो तो फीड में अपना लेबर की भी कोई ज़्यादा समस्या नहीं होती, और वेस्टेज में एक आपने बंदा रखना ही पड़ता है जी। अगर आपने काम चलाना है तो एक बंदे को तो रखना पड़ेगा जी। और फीड पे इतनी जरूरत नहीं होती, मैं सुबह अपना पानी मार देता हूँ और उसके बाद अपना कट्टा खोला और अपना बाल्टी भरी और मैं फीड डाल देता हूँ। सिर्फ मेरा 15-20 मिनट में सारा काम हो जाता है और साफ सुथरा काम है बिल्कुल जी। एक और बहुत जरूरी सवाल है सर, मैं चाहूंगा आप हमारे किसान भाइयों को बताएं कि जैसे आप इसकी एनिमल की परचेजिंग करते हैं, जब आप इस एनिमल को खरीदते हैं, जो नए किसान भाई जो फार्म शुरू करना चाहते हैं उन्हें आप गाइड करें कि जैसे उन्हें प्रेग्नेंट एनिमल लेना चाहिए या छोटा बच्चा लेना चाहिए, या क्या उनको आइडियल आप क्या कहते हैं? आप बड़ा अगर एनिमल लेते हैं तो उसमें किस स्टेज का एनिमल लेना चाहिए? देखो, अगर एक किसान नया अपना पिग फार्म स्टार्ट करना चाहता है तो उसने छोटे एनिमल से स्टार्ट करना चाहिए जी। पिगलेट्स से जी। पिगलेट्स लेने चाहिए उसको 15 केजी से ऊपर के लेने चाहिए जी। तो वो 3000 रुपये का पर पिगलेट पड़ता है जी। मतलब कि जैसे वेट होएगा उस तरह का पड़ता है। तो पिगलेट से स्टार्ट करना चाहिए। बड़े से करोगे तो आपको इतनी नॉलेज नहीं होती, और उससे आपको जैसे उसको रखोगे तो उसको नॉलेज मिल जाएगी आपको। अगर आप फीमेल बड़ी ले आए, वो बच्चे देगी, तो आप उनकी देखभाल कम कर पाओगे, क्योंकि आपके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं होता। वो सर्दियों में या गर्मी में किसी न किसी वजह से वो मरते रहते हैं जी। और उसकी केयर ज़्यादा करनी पड़ती है। और पहले अगर आप बच्चे ले आए तो आपको उसका भेद आ जाएगा, और आप केयर फिर जो बड़े होंगे उनकी केयर कर सकोगे जो वो डिलीवरी पे आएंगी। जब वो गिल्ट भी ला सकते हैं, गिल्ट बोल देते हैं भाई, 70-80 केजी की जो अपना फीमेल होती है उसको गिल्ट बोल देते हैं। उस वेट में आप ले सकते हो
अगर आप प्रेग्नेंट लोगे तो वो महंगी पड़ेगी। प्रेग्नेंट लोगे तो ट्रांसपोर्ट करके लाओगे तो उसको दिक्कत भी हो सकती है, क्योंकि वो प्रेग्नेंट होती है जी। तो आप उसको प्रेग्नेंट ना लेके बिना प्रेग्नेंट गिल्ट लो 60-70 50 केजी की 60-70 केजी की अपने फार्म पे लाके उसको क्रॉस कराओ, 80-90 केजी की करा के करके उसको क्रॉस कराओ और उसके बच्चे लो। एक वो कर सकते हो आप, या पिगलेट्स या फिर गिल्ट। प्रेग्नेंट की तरफ मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि उसमें घाटा होता है। बहुत बढ़िया तरीके से सर ने हमें बताया कि अगर आप नया काम शुरू करना चाहते हैं, या तो पिगलेट से मतलब छोटे बच्चे से जिनका वेट 15 से 20 किलो के आसपास हो, वहां से शुरू करें, या फिर जिसे ये गिल्ट बोल देते हैं इस लैंग्वेज के अंदर अगर मैं बात करता हूँ, जो फीमेल 60 किलो के आसपास होती है उसे गिल्ट बोल देते हैं, उससे स्टार्ट करें। अलावा और कुछ आप सर मैसेज देना चाहेंगे किसान भाइयों को जो नया काम शुरू करना चाह रहे हैं? बस इसके बारे में एक थोड़ा ये है कि वैक्सीनेशन बच्चों की प्रॉपर होनी चाहिए जी। वैक्सीनेशन स्वाइन की होती है, इनकी एफएमडी की होती है जी। और स्वाइन वैसे एफएमडी है तो बच्चे की घर ज़्यादा वेट हो जाता है तब होती है, बाकी पहले तो आयरन का रहता है, आयरन के बाद इनका 2-4 दिन के बाद आयरन का लगता है, फिर उससे नेक्स्ट डे बी कॉम्प्लेक्स का लगता है। तो जो भी बच्चे लेके आओ प्रॉपर उसकी वैक्सीनेशन होनी चाहिए, तभी वो ठीक रहता है, वरना उसमें दिक्कत आती है, बाद में वो ग्रोथ नहीं सही कर पाता। मैं कहूँगा भाई प्रॉपर वैक्सीनेशन वाला बच्चा ही आप परचेज करो। इसके अलावा एक और बहुत अच्छी बात मुझे सर के फार्म पे आके लगी, यहाँ की साफ सफाई देख के, यहाँ पर प्रॉपर वैक्सीनेशन का सिस्टम देख के। सर आप जो नए किसान भाई हैं जो इस काम को शुरू करना चाहते हैं, अगर वो कोई भी छोटा पिगलेट्स लेना चाहते हैं, गिल्ट लेना चाहते हैं, फीमेल लेना चाहते हैं, तो क्या आप उनकी कैसे मदद कर पाएंगे? क्या आप भी सेल के लिए रखते हैं आगे ब्रीडिंग के लिए? हाँ, मेरे पास प्रॉपर वैक्सीन वाले बच्चे होते हैं जी। और गिल्ट्स भी हैं, फीमेल भी है, तो मैं अगर कोई लेने का इच्छुक हो तो मैं अपना उसको सेल भी कर सकता हूँ। मेरे पास है सभी जी। तो पिगलेट्स भी लेना चाहे तो पिगलेट्स भी है मेरे पास, प्रॉपर वैक्सीन के मिलेंगे जी। बहुत बढ़िया तरीके से सर ने बताया। आप सर के नंबर पे कॉल कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में सर का नंबर मिल जाएगा। सर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। कोई और सवाल किसान भाइयों पिग फार्मिंग के बारे में अगर रह गया हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा जल्दी से मैं फिर से सर के साथ आऊँ और फिर से इसके बारे में हम वीडियो बनाएं, क्योंकि इस छोटी सी वीडियो के अंदर हम बहुत बड़ी जानकारी, पूरी जानकारी तो नहीं दे सकते। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।